यह दादी के पास दो तोते रहते हैं, एक हरा तोता और एक लाल तोता। हरा तोता दादी के साथ दिन भर खेत में काम करता है, तो यह लाल तोता दिन भर बाइक से घूमता है। हरा तोता दादी के साथ दिन भर काम करता है, तो दादी हरा तोता को खूब अच्छा अच्छा खाना देती है और लाल तोता को कुछ नहीं देती हैं, क्यों कि दिन भर घूमता रहता है। एक दिन दादी बाजार जा रही होती हैं, तभी दादी को चक्कर आ जाता है, जिससे दादी जमीन पर गिर जाती हैं। तभी लाल तोता दादी को उठाकर हॉस्पिटल ले जाता है। डॉक्टर दादी का अच्छे से इलाज करते हैं, फिर भी यह लाल तोता रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।